अरे समरवा, हाँ सुनना पर पंडित कोई ना मिलता है पूजा पाठ सत्यनारायण भगवान कथा कहा लहलाई हो पंडित चाहिए हो तो फोन कर तू दिया करवाही सर बात यही पंडित चाहिए कही थी कथा कहा तो पंडित चाहिए हो। ठीक है बुला दे हमरा तो पंडित जी से जान पहचान है जी। हाँ तो बुला देना जरा। बुला दियो। हाँ बुलाओ तो जरा। इनका से करवाओ पूजा। केकरा से रे? ससुरा तोरा मारलियू तो थुनवा में रे ऐसे घर पूजा करावे की चोरी चाटी कर लाई रे। तो हमरा इसने पंडित जी से कांटेक्ट हवा। एक बात तू बतावे हमरा पूजा करावे ला ही रे। अरे पूजा अश्लीलता के प्रचार ना करेला है। ये पंडित है ता पंडित जी हथी रितेश पांडे जी। फिर से जरा गाना सुन तो फिर से देखा सुन ले ला। ओए गेम ये पंडित है लाता हम झूठ बोली थी तक नहीं पंडित है रे। अब कब जे तू क्या बहा से देखा तोनी देखा तोनी जितना है ना हमारे परिवार से भाई लोग मगर ये जवान देखी था अभी देखा ही कही थी कि पंडित है। कौन लक्षण ससुरा लगाई पंडित जी? मैं कैसे लगा थी उनका वाला फोटो ये देख ले अभी शंकर भगवान वाला डाल रहे थे एकदम बना के बेहतरीन एकदम। तो शंकर का टीका लगा सब पंडिते हो जाती रे। पंडित कौन लक्षण से लाई तो पंडित से बताओ। माना है कि थोड़ा सा खराब गाना गवाती लेकिन आती तो पंडित जी ना जी। हम ना लगो पंडित हो सारी। सासाराम के केरा है बुचिया लहंगा उठा घोट जो। सुन ना मार मजाक मत कर समझ ना। तो चाके चाचा से कह दबो हमरा ड्रामा तुरंत हम पूजा पाठ के बात करे गई थी रे। केला खा जाए कि मतलब लहंगा उठा कुछ कहती केलवा से। अब आपका जरिया है नाप सुन मजाक मत कर समझ सीरियस हमरा मूड हो और मूड हमरा तो खराब ना कर समझ ले। तो सीरियस हो जा कि बढ़िया पंडित बताओ तू ले दे के करे तू बताओ थे एक नामा कुछ बता नहीं नामा रितेश पांडे देखी था ना। ये पंडित है जेकरा पूरा संसार पूरा दुनिया ब्राह्मण मतलब गुरु देव माना है थी। देखा ही हवा पंडित रितेश एकरा नाम है। पंडित के घर में पैदा होली है और बता दा है अगर पैदाइशी बतावा कैसन होता है माँ तो, बाप बहन सभी गाना सुनना थी ना होती जी। केरा तो मुंह से ना खा जाए जी। सासाराम के केला हो। अरे सर गाजीपुर के हिच केला पाती की सासाराम में केला लोग खाती रे और खाती तो मुंहवा से खाता है मुंह से खा जाए केला का ड्रामा है। अब का कहियो भैया आओ सुना भाई देखा सुना नाप सुना सुना दे तड़ाक तड़ाक दे सुना पढ़ दे हां कुछ देखो सुनो एक नंबर अभिले महके करुआ तेल लगे कैलू जवानी तू बाप तेरी माई के ननिहार भेजो हमरा इस साल मतलब कड़ुआ तेल खाना पानी बनेला ना बनली रे। हां ई कौन कड़ुआ तेल से कौन गुल्ली डंडा खेल हुआ है रे। अब हम कह जनी जी हम डबल मीनिंग तो हम बर्दाश्त ना करबे देख हम गाड़ी वाला बुलाने के लिए समझ ले ना तो माना हमरा करना इसलिए अभी गाड़ी लो देखी बंद कर ले समझ ले। हां समझ ले ई सब नौटंकी करना बंद करिए एकरा समझ ले। अच्छा ठीक है बोल दे भाई। ई कौन तरीका है भाई कि राते खेला कामन खेल रहा दिन भर महके कड़ुआ तेल लवंडिया लंदन से लाएंगे रात भर डीजे बजाएंगे। ससुरा समझ में ना आता है तू लंदन से लाओ चाहे ऑस्ट्रेलिया से लाओ ये तू लोग की काहे बता रहा है रे। मतलब लोग क्या कह के लड़कन लोग यही ना तोर गाना सुने कहती हो कि लड़की कल के डेट में तोर माए बहन पार होता है तोरो माए बहन के रमाती ना तो अगर ये गतिया गता तो बहनी के कैसा लगता रितेश तो अपन आराम से चिंतन करिए हैं तो ये अपन आराम से ला के नचवावे को अपन डीजे बजवाओ या तू बैंड बजवाओ ओकरा से मतलब ना है तू कहली ना कि लौंडिया कहीं से लाए बाबूजी से पूछ ली पंडित जी के तू हाल कहे ला बाप माँ के बेइज्जती करावा है रे। प्राउड एक मैया पापा का ना होता तो पहले होलो लेकिन अब ना हो तो जब वीडियो बना के देखता तू हमारे एहसास उनको होता हो समझ ला है। यादव जी के चौकी टूट गई एकरो में जातिवाद ले आया मतलब ससुरा एकरो में जातिवाद कर रहा है। सही बात है ये है। एक बात बताओ कि जब तू नाच नचा रहे थे तू ऑर्केस्ट्रा करवा रहे थे तो तू पंडित तो जादव जी काला चौकी लावे गया था रे और जादव जी की चौकिया कैसे टूटा। तो जातिवाद में मत कर समझ ला है ये जातिवादी गाना भी हमने के ना चाहिए पसंद समझ ले। माए बहन बेटी और चड्डी बनियान सब ना कर और जातिवादी गाना भी ना कर। इज्जत से बोली थी और रितेश इज्जत से देखिए यहीं तो विचार करिए अभी एक एपिसोड तो बाकी हो अब अगला बड़ा खतरनाक हो बिल्कुल। पंडित जी के पहले अरे मूर्ख पंडित पूजा पाठ पहले करावा है रे। पंडित कोई शुभ कार्य करावा है पंडित भोज में शादी ब्याह में पहले खा है। जुठियावे वाला तो कौन डबल मीनिंग वाला गाना गावे थे से बताओ।
एकदम अंत करके रख दिले हो जी तो मतलब एकदम समाजे में ना तो हिस्ट्री हमरा आवी हमने था। ना सुना लेता ना जी तो कितना आदमी सुनित होता थी साहब और कितना गलत अब व्यू जाइत होता है। एकरे में हम्म। कोई यादव जी, कोई शर्मा जी, कोई बाबू साहेब, कोई पासवान जी, है ना, अगर एकरे में कोई गाना बजा दिलाओ कि पासवान जी के पहले जुठिया ले जुठिया पंडित जी, लेवला। तो कैसन लगता हो? कैसन लगता बा? इज्जतीवादवा तो नहीं ना पैदा कर रहे हो, नीचे तो चलवे करे जाने बिहार एक बदनाम है, लेकिन गानों के जरिए तो नहीं जातिवाद के सपोर्ट कर रहे हैं। न तो ऐसा मत सोचिए कि हमनी के पास कोई वर्डिंग के कमी है, बहुत बात गंदा गंदा वर्डिंग रख ली हमने। डिक्शनरी है हमनियों पास, हाँ। समझना है, बाकी तो समझी था काहे हमने आवे थे का काम करी थी। तो ज़्यादा से ज़्यादा लोग जुड़ा और हमने फिर विराम देवे। जय मगा, जय बिहार। जय बिहार।